जहां चाइना जैसे देश खतरनाक ब्रिज को मात्र कुछ सालों में बना देते हैं, वहीं भारत को चेनाब ब्रिज को बनाने में पूरे 21 साल लग गए। लेकिन ऐसा क्या था इस ब्रिज में जो इसे बनाना इतना मुश्किल हो गया? दरअसल चेनाब ब्रिज कोई आम रेलवे ब्रिज नहीं है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज है, जिसकी ऊंचाई 359 मीटर है। इसको बनाने में सबसे खतरनाक चुनौती थी इसकी लोकेशन। ये ब्रिज जम्मू कश्मीर की चेनाब नदी के ऊपर बना है, जहाँ हर तरफ गहरी घाटियां और ऊंचे पहाड़ हैं। वहाँ ना रोड थी, न कोई एक्सेस पॉइंट। दूसरी वजह सिक्योरिटी इश्यूज। जब 2004 में कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ, उस समय जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले और फायरिंग आम बात थी, इसीलिए कई बार प्रोजेक्ट को रोकना पड़ा। तीसरा मौसम की मार। वहाँ बर्फबारी, -20 डिग्री तापमान और 266 किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं, जो हर बार काम को रोक देती